2 से 3 दिन वेट करने के बाद हम लोग कंपनी के अंदर इन कर ही गए और इस बार भी हम लोग को पूरा 1200 किलोमीटर का सफर मिला है झारखंड टू आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश में हम लोग को खाली होगा दोस्तों विशाखापट्टनम पोर्ट के पास यानी समुद्र के किनारे। हम लोग खा पी कर हम लोग सोने ही जा रहे थे कि कंपनी के अंदर बुला लिया जाता है लोडिंग करने के लिए। यहाँ आने के बाद हम लोग काटा कराकर किनारे साइड में गाड़ी खड़ा कर बोला जाता है वेट करने के लिए। शाम को लोड नहीं हुआ तो चले गए चाय पीने के लिए। आकर देखे तो पॉइंट पर लगा हुआ था ट्रक लोड होने के लिए और हम लोग को 2 पॉइंट पर होगा दोस्तों ट्रक। पहला पॉइंट में आधा से ज्यादा हो गया था और हम लोग को दूसरा पॉइंट में ले जाना था तो ले जाकर लगा देते हैं दूसरा पॉइंट और फिर काटा कराकर तिरपाल बांधकर पानी खत्म हो गया था तो पानी लाकर चले गए कैंटीन खाना खाने के लिए।